कहा जाता है कि फ्लेम थ्रोवर के सामने सिर्फ एक एक्सटिंग्विशर से मुकाबला किया जा सकता है, पर क्या असलियत में ऐसा होता है? सत्य परीक्षण दल ने यह देखने का फैसला किया। दोनों के बीच दूरी करीब 18 मीटर निकली। सामान्य एक्सटिंग्विशर इतनी रेंज नहीं देता। एडम ने एक्सटिंग्विशर बढ़ा करके हाई प्रेशर वाटर टैंक जोड़ा और स्प्रे में बर्फ के कण बनाने की कोशिश की। जेमी ने मिलिट्री ग्रेड फ्लेम थ्रोवर लगाया। ये 20 मीटर तक आग फेंकता है और 4 सेकंड में ईंधन जलता है। टीम ने पूर्ण सुरक्षा के लिए ब्लास्ट प्रूफ कक्ष बनाया। लड़ाई रात में की गई ताकि आग और स्प्रे साफ दिखे। परिणाम यही रहा कि बढ़ा हुआ एक्सटिंग्विशर इंसान को जले जाने से बचा सकता है, पर फ्लेम थ्रोवर को रोक नहीं पाया। नतीजा साफ था, फ्लेम थ्रोवर की ताकत बहुत ज्यादा निकली।